ये हायर का टीवी है हमारे पास। ये नॉन स्मार्ट टीवी है जिसका चेज नंबर है TP.VST59S PB813। इसमें प्रॉब्लम है, पिक्चर ओके है लेकिन साउंड नहीं आ रहा है। चेक कर लेते हैं। यहाँ पे हमने स्पीकर लगा रखी है और ये स्पीकर कोई भी आउटपुट नहीं ले पा रहे हैं बिकॉज यहाँ से कोई आउटपुट आ नहीं रहा है। इसमें लगी हुई है ये साउंड की पीसीबी जिससे आउटपुट निकल रहा है स्पीकर के लिए। और हेडफोन हमने क्लीन करके देख लिया है, हेडफोन से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम नहीं है और इसमें ऑडियो क्लिक भी नहीं है। हमें अभी ये पीसीबी निकाल के चेक करना है। इस साउंड पीसीबी को अभी हम निकाल कर चेक करेंगे, कोई समस्या है तो पता चल जाएगी हमें। पीसीबी निकाल दी है, जैसे कि आप देख सकते हैं ये है जिसमें ये साउंड आईसी लगी हुई है जिसका नंबर है RT9108NB। अभी हमें इसे चेक करना है इसकी ऑडियो वगैरह ओके है या नहीं। इस पीसीबी की जगह पे हम ये यूज करने वाले हैं जिसका नंबर है PAM8403। स्पीकर आउटपुट्स हैं ओके यहाँ पर ओके, और ये डीसी इनपुट 5 वोल्ट एंड ग्राउंड है और यहाँ पर राइट इनपुट, लेफ्ट इनपुट एंड बीच में ग्राउंड है। सो हमने यहाँ पर एस पर दैट हमने ये सभी कुछ लगा दिया है। सिर्फ अभी हमारा जो इनपुट है वो बाकी है केबल लगाने का। सो अभी हमें चेक करना है इनमें से कौन सा पॉइंट लेफ्ट और राइट इनपुट का है जो कि प्रोसेसर से आ रहा है। तो हमने फाइंड आउट किया कि ये दोनों पॉइंट जो है वो इनपुट के हैं बिकॉज यहाँ पर इसकी जो ओरिजिनल आईसी है इसकी पिन नंबर 3 और पिन नंबर 12 ये इनपुट की है जो कि यहाँ पर कनेक्टेड है और ये दोनों पिंस यहाँ पर है। ठीक है, तो हमें यहाँ चेक करना है ऑडियो ओके। सबसे पहले हम ऑडियो क्लिक देखेंगे और 5 वोल्ट इनपुट प्रॉपर देना है वरना ये आईसी खराब हो सकती है। ये आईसी 5 वोल्ट पे ही काम करती है, PM8403। सो हमने 5 वोल्ट कहाँ से दिए हैं वो दिखा देते हैं पहले। सो ये जो स्विच है 5 वोल्ट की उसके आउटपुट से दिया है। स्टैंड बाय में कोई वोल्टेज ना मिले इसमें, और ऑन करने के बाद इसमें से 5 वोल्ट दौड़कर इस पीसीबी में चले जाएंगे और इस पीसीबी में ग्राउंड हमने दे रखा है, कहीं से भी ले सकते हैं। हमने यहाँ से ही ले लिया है, जो ग्रीन वायर है वो ग्राउंड है। ये जो इसका भी ग्राउंड हमने जो लिया है इनपुट का ग्रीन, और येलो वायर ग्राउंड फॉर 5 वोल्ट इनपुट। ठीक है, यहाँ पर देख सकते हैं ग्रीन और ऑरेंज वायर हमने लगा रखी है और स्पीकर के कनेक्शंस हमने कर दिए एज इट इज जैसे होने चाहिए थे। तो हमारा सॉकेट डायरेक्टली इसमें कनेक्ट हो जाएगा। तो स्पीकर के लिए हमें सॉकेट वायरिंग नहीं करनी पड़ेगी, स्पीकर सॉकेट पे ही चलेगा ओके। और यहाँ पर ये खास है इनपुट, आपको जो 5 वोल्ट इनपुट देना है इस पीसीबी को वो वायर स्विच ही देना है। अगर जो आपने स्टैंड बाय में दे दिया तो ऑडियो रहेगा, चाहे आवाज़ नहीं रहेगी लेकिन घोंघाट सुनाई देगी आपको, जो कि सही नहीं होता है। ठीक है, तो हमने ये अभी ये पीसीबी का रिप्लेसमेंट ढूंढ लिया है। सिर्फ अभी हमें ये दोनों इनपुट कहाँ लगाने हैं वो देखना है। तो अभी हमने पावर कनेक्ट कर दिया है और ऑन कर दिया है। यहाँ पर आप देख सकते हैं पिक्चर ओके है। अभी हम चेक कर लेते हैं यहाँ पर ये जो दो है ये हमें ऑडियो क्लिक तो मिल रही है। अभी हमें सिर्फ देखना है कि इन दोनों में से कहाँ पे ये, तो यहाँ पे तो आउटपुट है। आप चेक कर लेते हैं ये वाला, यहाँ पर आउटपुट नहीं है। तो हमें ये दोनों वायर यहाँ कनेक्ट करना है। दोनों वायर यहाँ कनेक्ट कर दिए हैं। अभी हम चेक कर लेते हैं हमारी साउंड दोनों स्पीकर में से आ रही है या नहीं। क्योंकि नया लाइफ बॉय अब आपकी त्वचा को दे 100% बेहतर सुरक्षा। क्यों एक्सपर्ट्स और है डर्मेटोलॉजिकली प्रूवन। सो यहाँ पे 5 वोल्ट हमने इनपुट प्रॉपर दिए हैं, ग्राउंड दिया है। इनपुट हमने ये जो दिए हैं राइट एंड लेफ्ट के वो दोनों हमने यहाँ कनेक्ट कर दिए हैं। ठीक है, और
ये जो आउटपुट है ये एक्चुअली आईसी से नहीं आ रहा है, सो हमने दोनों को यहाँ पैरेलल कनेक्ट कर दिया है, इससे कोई तकलीफ नहीं है। और स्पीकर के जो आउटपुट्स हैं वो हमने इसके जो स्पीकर के आउटपुट्स निकल रहे थे वहाँ पे ही दे दिए हैं। सो अभी हमें सॉकेट की जगह पे वायरिंग नहीं करनी पड़ेगी, सॉकेट ही लग जाएगा। और यहाँ पर सभी हमने कनेक्शंस प्रॉपर कर दिए हैं, आवाज़ भी नॉर्मल है। में सभी कनेक्शंस बता देते हैं। 5 वोल्ट हमने यहाँ दिए हैं, जो कि 5 वोल्ट की स्विच से जो मैंने बताया आपको वहाँ से दे दिए हैं। ग्राउंड दिया है यहाँ पर, राइट इनपुट एंड लेफ्ट इनपुट एंड बीच में ग्राउंड है। ओके, और ये स्पीकर के जो आउटपुट्स है वो हमने डायरेक्टली यहाँ पर सोल्डर कर दिए हैं, ये स्पीकर के आउटपुट एंड पे। और नेगेटिव हमने यहीं से ले लिए हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये जो ऑरेंज वायर और ग्रीन वायर हैं वो यहाँ पे ऑरेंज ये ग्राउंड पे, और ग्रीन वायर आप देख सकते हैं बीच में जो ग्राउंड है। एक्चुअली यहाँ पे आपको प्रॉपरली नहीं पता चलेगा, लेकिन यहाँ देखोगे तो आपको समझ में आएगा कि ऑडियो इनपुट दोनों लेफ्ट और राइट के, और बीच में ग्राउंड है। और यहाँ पर 5 वोल्ट इनपुट के प्लस 5 वोल्ट यहाँ लिखा हुआ है। ओके, और ग्राउंड यहाँ लिखा हुआ है। और ये जो स्पीकर के आउटपुट्स हमने स्पीकर पे लगाया है, तो ये आपको समझ में आ गया होगा वायरिंग हमने किस तरह से की है। और इनपुट हमने यहाँ से ले लिया है, पहले क्लिक चेक की, ऑडियो ओके था इसका, फिर हमने यहाँ पर ऑडियो चेक किया एक ही वायर से, ऑडियो आने लगा था, फिर दोनों वायर लगा के दोनों स्पीकर को ड्राइव करने लायक बना दिया है। ये साउंड पीसीबी की वायरिंग हमने इस तरह से की है कि इसके वॉल्यूम कंट्रोल भी काम करेंगे, सभी इनपुट्स काम करेंगे। HDMI में यूज करो, AV में यूज करो या USB से फिल्म देख रहे हो, सभी में साउंड आएगी। ये एक बेनिफिट है इसका, इस तरह से वायरिंग करने का। आज कॉन्टेस्ट में सबसे अलग दिखूंगी, अपने बालों की शाइन में मैं शाइन करूंगी। नारियल से बना पैराशूट एडवांस जैस्मिन, बालों उन्हें दे एक हेल्दी शाइन, पैराशूट एडवांस जैस्मिन। तो मेरी चैनल में जाने का तरीका बता देता हूँ। आप अगर जो मुझे ढूंढ नहीं पा रहे तो आपको सिंपली क्या करना है, यहाँ पे माइक बटन है, या तो आप माइक बटन में बोल सकते हैं या लिख सकते हैं। आपको लिखना है मैजिक केयर इलेक्ट्रॉनिक्स, या माइक में बोल रहे हैं तो इस तरह से जैसे मैं बता रहा हूँ आपको, माइक बटन को दबाना है, अलाउ कर देना है मैजिक केयर इलेक्ट्रॉनिक्स। बस ये बोलते ही यहाँ पर आप देखेंगे मैजिक केयर इलेक्ट्रॉनिक्स, ये मेरा लोगो आ गया है। मेरे वीडियोस भी नीचे दिखेंगे आपको, लेकिन सबसे मेन है आपको इस जगह जाके सब्सक्राइब कर देना है। सब्सक्राइब करने की बेनिफिट्स मैं बताऊंगा आपको। एक तो आपने सब्सक्राइब कर दिया और साथ में इसे ऑल पे कर देना है। ये 2 काम आपने करना है। मैजिक केयर इलेक्ट्रॉनिक्स का मेरा लोगो देख लो, इस तरह का है। अगर जो आप कोई बेवकूफ बना रहा है मेरे नाम से तो आप प्लीज मेरे लोगो को चेक कर लेना। मैजिक केयर इलेक्ट्रॉनिक्स लिखा होगा, उसके ऊपर टिक मार्क होगा वेरीफाइड का, तभी जाके आप इसमें सब्सक्राइब कर देना और नोटिफिकेशन बेल को ऑल पे रखना। ठीक है, एक काम तो अपने ये करना है। फिर मेरी चैनल में जाना है आपको, ये मेरा आप लोगो या मैजिक केयर इलेक्ट्रॉनिक्स दबाते ही मेरी चैनल में पहुंच जाओगे आप। यहाँ जाने के बाद कुछ आपको खास चीजें दिखेगी, उसमें से कुछ खास चीजें मैं बता देता हूँ आपको, जिससे कि आपको सभी वीडियोस मेरे एक के बाद एक विदाउट डिस्टर्बिंग, मतलब बीच में कोई भी नहीं आएगा मेरे अलावा। सो यहाँ पे प्लेलिस्ट दबाती है, आपको अलग अलग मेरी प्लेलिस्ट दिखेगी। उसमें से जो मेरी सबसे ज्यादा फेमस प्लेलिस्ट है विनोद कैनी प्लेलिस्ट, आप इसे प्ले ऑल कर देंगे। जैसे प्ले ऑल कर, ये सभी वीडियोस एक के बाद एक प्ले होंगे। अगर जो आपने देख रखा है तो आप नेक्स्ट वाला दबा सकते हैं या यहाँ से नेक्स्ट कर सकते हैं।
हर एक वीडियो एक के बाद एक प्ले होना शुरू हो जाएंगे। तो इसमें मेरे लगभग 683 वीडियोस हैं और जितने भी मैं अभी वीडियोस डाल रहा हूँ वो सारे के सारे इसी प्लेलिस्ट में डाल रहा हूँ। तो मेरे नए वीडियोस भी आपको इसी में मिल जाएंगे। मेरी चैनल में वीडियो तो देख के जा रहे हैं, लेकिन लाइक अगर जो नहीं कर रहे हैं तो लाइक जरूर कर दीजिएगा। लाइक यहाँ पर है, आप लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं, जैसे कि शेयर बटन दबा के। आपको शेयर करते ही यहाँ पर कुछ चीजें आ जाएगी, जैसे व्हाट्सअप अगर जो आप दबाओगे तो व्हाट्सअप अगर जो आपने अपने वेब में खोल रखा है तो व्हाट्सअप खुल जाएगा। वहां जाके आपने ये जो कॉपी किया हुआ है या तो इस तरह से जाने के बाद सीधा पेस्ट कर देना, या कॉपी करके आप कोई भी ग्रुप में जाके पेस्ट कर सकते हैं। ये सभी अपने दोस्तों को भी ये वीडियो आप दिखा सकते हैं। शुक्रिया दोस्तों पूरा वीडियो देखने के लिए। थैंक्स अ लॉट। बाय।